दुनिया के 3 सबसे खतरनाक कुत्ते जो किसी भी जंगली जानवर से लड़ने की ताकत रखते हैं। नंबर 3, पेसा कनारियो, जिसे दोगो कनारियो भी कहा जाता है। यह कुत्ता इतना खतरनाक होता है, अगर यह किसी को पकड़ ले तो उसका बचना मुश्किल है। नंबर 2, रॉटविलर। रॉटविलर एक पावरफुल ब्रीड है जो अपनी ताकत और शांत स्वभाव के लिए जानी जाती है। इसकी बाइट फोर्स 328 PSI होती है और अक्सर ये गार्ड डॉग के इस्तेमाल में पाले जाते हैं। नंबर 1 को जानने से पहले अगर आप भी डॉग लवर हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करो। नंबर 1, पिटबुल। अगर आपको ये कुत्ता कहीं दिख जाए तो इससे तुरंत दूर हट जाना, क्योंकि ये दुनिया का सबसे खतरनाक कुत्ता माना जाता है। इसका 240 PSI का जबड़ा और पावरफुल मांसपेशियां इसे बेहद खतरनाक बनाती हैं।